जरा सोचिए, अगर कोई मृत शरीर अचानक से खर्राटे लेने लगे तो क्या होगा, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यह एक सच्ची घटना है। जेल में एक व्यक्ति बेहोश मिला था। 3 डॉक्टरों ने उसकी जांच की और उसे मृत घोषित कर दिया। यहाँ तक कि पोस्टमार्टम के लिए उसके शरीर पर निशान भी बना दिए गए थे। लेकिन तभी डॉक्टरों ने कुछ अजीब सुना। हल्की हल्की आवाजें आ रही थीं। जब उन्होंने गौर किया तो पता चला कि वह व्यक्ति अभी भी जिंदा था। डॉक्टरों ने तुरंत उसे आईसीयू में शिफ्ट किया और चमत्कारिक रूप से उसकी जान बच गई।